ए कैन रिपेयर 11 बेंच इन एन आवर्स। ए जो है 11 बेंच 1 घंटे में रिपेयर कर सकता है। बी जो है 5 बेंच 1 घंटे में रिपेयर कर सकता है। दोनों को कितना समय लगेगा अगर 64 बेंच को रिपेयर करना है, अगर वो साथ में काम करते हैं। तो दोनों की एफिशिएंसी दे रखी है। ए का एफिशिएंसी दे रखा है 11, बी का एफिशिएंसी दे रखा है 5, क्यों उसकी 1 घंटे में किया गया कार्य ही एफिशिएंसी होगा। तो टोटल एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी 16। काम कितना करना है 64 बटे में 16 यानी कि 4 घंटे का। समय कितना लगेगा 4 घंटे का, ऑप्शन नंबर 2।